بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور خواتین اسلام، گزشتہ درس میں ہم نے کھانے پینے کے آداب کا تذکرہ شروع کیا تھا، کئی ادب ہم نے سنے، اور بقیہ کچھ آداب کا تذکرہ آج کے درس میں کرنے کا ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا. آج ہم اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے کھانے پینے سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھلائے ہوئے آداب میں سے مزید کچھ آداب سننے کی کوشش کرتے ہیں. ایک ادب یہ بھی ہے کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو حکم دیا ہے کہ ہم سونے اور چاندی کے برتن میں نہ کھائیں نہ پئیں. سونے کا برتن یا چاندی کا برتن، یہ دونوں قسم کے برتن، ان میں کھانے پینے سے منع کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم لوگ سونے اور چاندی کے برتن میں نہ کھاؤ، اس لیے کہ یہ ان کے لیے دنیا میں ہے، تمہارے لیے آخرت میں، یعنی کفار کے لیے، غیر مسلموں کے لیے دنیا میں ہے، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آخرت میں رکھا ہے. اہل علم نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ جنتیوں کو جنت میں یہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھلایا پلایا جائے گا، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے استعمال کرنے سے منع کیا. یہاں ایک نازک سا مسئلہ سمجھ لیں، سونا عورت کے لیے پہننا حلال ہے، مرد کے لیے چاندی کا استعمال یعنی پہننا، انگوٹھی مثال کے طور پر چاندی کی پہننا حلال ہے، لیکن مرد اور عورت دونوں کے لیے سونے اور چاندی کے برتن میں کھانا پینا اسلامی شریعت کی نظر میں ناجائز ہے. اس لیے کہ کھانے پینے کے برتن میں ان کے استعمال سے اسلامی شریعت نے منع فرمایا. البتہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت ہے کہ اگر کسی کا پیالہ ٹوٹ گیا تھا، اسے جوڑ لگانے کے لیے سونا یا چاندی استعمال کیا گیا ہے، تو پھر ایسے برتن کو استعمال کرنا جائز ہے. اہل علم نے یہی لکھا کہ اگر کہیں ایسا موقع ہو جاتا ہے کہ آپ کہیں گئے جہاں کسی برتن پہ کڑھائی سونے کی گئی ہے، یعنی نقش و نگار، یا چاندی کی کڑھائی ہوئی ہے، نقش و نگار چاندی کا اتنا ہے کہ اس کی حیثیت بالکل ویسے ہے جیسے وہ سونے کے ذریعے، چاندی کے ذریعے برتن کو جوڑ لگایا گیا ہے، تو پھر ایسے برتن میں کھانا جائز ہوگا. لیکن برتن ہی پورا کا پورا سونے کا ہو چاندی کا ہو اور اسے کھایا جائے، اس میں کھایا جائے، اس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا. ایک ادب یہ ہے. آج کے درس میں دوسرا جو ادب کھانے پینے کے آداب میں سے آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے، وہ یہ کہ آدمی کو کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد کی دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. کھانے سے پہلے بسم اللہ کہنا، اور اگر آدمی بھول جائے تو بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ کہنا، اور کھانے کے بعد الحمدللہ کہنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا ادب ہے. اور الحمدللہ کے علاوہ دیگر بھی جو دعائیں آئی ہیں جو صحیح سند سے ثابت ہوں، ان دعاؤں کا اہتمام آدمی کو کرنا چاہیے. ادب یہ ہے کہ کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد دونوں ہی وقت اللہ کا ذکر کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو الگ الگ حدیثوں میں یہ بات بتائی. پہلی حدیث میں آپ نے سنایا بتایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی اپنا لقمہ اٹھائے، کھانا کھائے، تو اس کو چاہیے کہ بسم اللہ کہے، اور اگر بھول جائے تو جب یاد آئے آدمی بسم اللہ ہی اول ہو آخر ہو کہے، جب بھی درمیان میں کھاتے ہوئے اسے یاد آ جائے. اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ بندہ جب کوئی لقمہ کھائے تو اس پر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرے، یعنی الحمدللہ کہے. تو ادب یہ ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد کے ذکر کا اہتمام کرے، یعنی دعا کا اہتمام کرے. یہ ہم اور آپ کو اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا ایک اہم ادب ہے. ایک ادب یہ بھی ہے کہ آدمی جب کھانا کھائے تو داہنے ہاتھ سے کھائے، سیدھے ہاتھ سے کھائے، اور جب برتن میں سے کھائے تو برتن میں جو اپنی طرف ہے اس میں سے کھائے.
बर्तन में अपनी तरफ जो हिस्सा है उसमें से खाए, खास तौर पे जब कई लोग एक बर्तन में खा रहे हो तो आदमी को बर्तन में इधर उधर हाथ नहीं मारना चाहिए, या फिर बर्तन के अलावा दस्तरखान में भी आदमी को इधर उधर हाथ मारना नहीं चाहिए। हां, कोई ऐसी चीज है जो सबके लिए बराबर रखी है, सब ने अपनी जरूरत के मुताबिक ले ली है, आप भी अपनी जरूरत के मुताबिक हाथ बढ़ाकर लेते हैं तो ठीक है। लेकिन अगर मुश्तरक बर्तन है, कोई चीज, कोई अच्छा सा जो है खाने का कोई हिस्सा दूसरे की तरफ चला गया, गोश्त का कोई हिस्सा दूसरे की तरफ, तो आप हाथ बढ़ाकर उधर से उठाकर खाएं, इससे इस्लामी शरीयत ने मना किया। तो आदमी को दाहिने हाथ से खाना चाहिए और खाते हुए अपनी तरफ से खाना चाहिए। एक ही हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों अदब सिखाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, या गुलाम सम्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लो, व कुल बि यमीनिक, अपने दाहिने हाथ से खाओ, सीधे हाथ से खाओ, वकुल मिम्मा यलीक, और वहां से खाओ जो तुम्हारी तरफ है, बर्तन का जो हिस्सा तुम्हारी तरफ है वहीं से खाना खाओ। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदब सिखाया। हम और आपको इस अदब का ख्याल रखना चाहिए। बहुत सारे लोग बाएं हाथ से खाते हैं, बाएं हाथ से पीते हैं, चाय पीते हैं, कुछ भी करते हैं। ये बात याद रखें, ये मुतकब्बिराना तर्ज है, ये तकब्बुर की अलामत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पे ये बात बयान फरमाई कि लोगों दाहिने हाथ से खाओ, इसलिए कि शैतान अपने बाएं हाथ से खाता है, लेफ्ट हैंड से खाता है, लेफ्ट हैंड से पीता है। तो आज जो हमारे समाज में एक फैशन के नाम पर, या फिर ये कि लोग किसी और नाम पर बाएं हाथ से खाते पीते हैं, ये गलत है, ये खिलाफ अदब है, ये अल्लाह के नबी के हुक्म की खिलाफ वर्जी है, इसे आदमी को परहेज करना चाहिए। हां, कोई ऐसी चीज खा रहा है कि जिसमें दाहिने हाथ के साथ बाएं हाथ का सहारा लेने की जरूरत पेश आए, सहारा ले सकता है, लेकिन दाहिना हाथ रोककर बाएं हाथ से खाए, कोई चीज बाएं हाथ से उठाकर खाए, कोई बाएं हाथ से पिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा यह शैतान का तरीका, शैतान अपने बाएं हाथ से खाता है, मुसलमान तो ऐसा नहीं खा सकता ना। तो इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इस्लामी शरीयत ने हमें यह अदब सिखाया है कि हम दाहिने हाथ से खाएं और अपनी तरफ वाले हिस्से से खाएं। एक अदब यह भी इस्लामी शरीयत ने सिखाया है कि जब आदमी खाए तो मुस्तहब यह है कि आदमी तीन उंगलियों से खाए। ये जो तीन उंगलियां, अंगूठा और उसके साथ जो दो उंगलियां हैं, इनसे आदमी खाने की कोशिश करे। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ अदब है। बाज हजरात इसका एहतमाम करते हैं, कोशिश करते हैं कि चावल भी दो ही तीन ही उंगलियों से खाएं, जिसकी वजह से हरज में मुब्तला होते हैं। इसीलिए बाज अहले इल्म ने कहा है कि ये तीन उंगलियों से खाने वाला मुआमला जहां तक मुमकिन हो इसकी पाबंदी की जाए, और जहां आदमी मशक्कत में मुब्तला हो तो वो इस पाबंदी का मुकल्लफ नहीं है। जैसे खजूर है या ऐसी कोई भी चीज जो टुकड़े की शक्ल में आती है, आप पूरे हाथ से उठाने के बजाय दो उंगली तीन उंगलियों से उठाइए खाइए, ये सुन्नत है, ये अदब है। लेकिन अगर वही चावल वगैरह उठाने, रोटी भी आप तीन उंगलियों से खा सकते हैं, लेकिन चावल जैसी कोई चीज खा रहे तो जाहिर बात है आपको उंगलियों का सहारा चाहिए होगा, जायज है कि आप अपनी बकिया उंगलियों से खा सकते हैं। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको ये अदब सिखाया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामला था कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याकुलु बिथलाथि असाबिअ وَيَلْعَقُ يَدَهُ قَبْلَ أَن يَمْسَحَهَا, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन उंगलियों से खाते थे, और साथ ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका एहतमाम करते थे कि अपनी उंगलियों को चाट लेते थे कपड़े वगैरह में या किसी चीज में साफ करने पोंछने से पहले। और यह अदब हम बता चुके हैं कि आदमी को उंगलियां चाट लेना चाहिए, हाथ धुल लेना चाहिए। पिछले दर्स में हमने आपके सामने इसका तज़किरा किया है। एक अदब यह भी इस्लामी शरीयत सिखाती है हम और आपको, अगर हम और आप खा रहे हैं, कोई लुकमा हाथ से नीचे गिर जाए, कोई चीज हमारे हाथ से नीचे गिर जाए, तो उसे उठाकर उसे जो धूल मिट्टी लगी है उसको साफ करके खा लेना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा वक़अत लुकमतु अहदिकुम फलयखुधहा वलयुमित अन्हा अलअदा وَلْيَأْكُلْهَا وَلَا يَدَعْهَا لِلشَّيْطَانِ, जब तुम में से किसी आदमी के हाथ से लुकमा गिर जाए तो उसको चाहिए कि उठा ले, उसमें जो कुछ धूल मिट्टी वगैरह लगी या कोई भी चीज लगी उसको साफ कर दे और उसको खा ले, उस लुकमे को शैतान के लिए ना छोड़े। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदब सिखाया है। अब बसा औकात कोई ऐसी चीज नीचे गिर जाती है जिसको उठाना मुमकिन नहीं,
तो फिर जाहिर बात है जिसको उठाया नहीं जा सकता या जिससे धूल मिट्टी वगैरह को पाक नहीं किया जा सकता, आदमी उसका मुकल्लफ नहीं। लेकिन कोई टुकड़ा गिर जाए, खजूर गिर जाए या रोटी का टुकड़ा गिर जाए, तो ऐसी चीजें तो उठा के साफ की जा सकती, खाई जा सकती। इस अदब का भी हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का हम और आपको हुक्म दिया। एक अदब इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह भी सिखाया है कि खाना अगर गर्म हो या इसी तरह पीने वाली कोई चीज गर्म हो तो उसमें फूंकना नहीं चाहिए, उसमें फूंकना नहीं चाहिए। ठंडा करने के लिए आप इंतजार करें, आप उसे फैलाते रहें हाथ से, जैसे ठंडा करना हो करें, आप बर्तन को एक बर्तन से दूसरे बर्तन में गर्म चीज को मुंतकिल करें, ठंडा करें, लेकिन फूंक मारकर उसे ठंडा करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। बहुत सारे लोग गर्म गर्म खाना लेते हैं, फूंकते हैं, फिर उसके बाद लुकमा मुंह में लेते हैं, पानी या चाय वगैरह गर्म लेते हैं और उसमें फूंक मारते हैं, फिर उसे पीते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने से मना किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस मरवी है कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन यतनफस फिल इना व अन युनफख फीह, कि खाने के अंदर यानी बर्तन के अंदर सांस छोड़ने या फिर ये कि उसमें फूंक मारने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। हम और आपको इस अदब का भी ख्याल रखना चाहिए। एक अदब यह भी है कि आदमी जब लोगों के साथ खाने पीने का एहतमाम करे तो आदमी की नजर अपने खाने पे होना चाहिए, दूसरे लोगों के खाने और लुकमे पे नजर नहीं होना चाहिए। यह इंतहाई खसीस और गिरी हुई हरकत है कि आप खा रहे हैं और आपकी नजर अपने से ज्यादा दूसरे के लुकमे पे है। वो कितना खा रहा है, वो कौन सी किस किस्म का जो है, मिसाल के तौर पर गोश्त का कौन सा हिस्सा वो ले रहा है, वो कैसे खा रहा है, इस पर नजर रखने से हम और आपको मना किया गया। क्यों मना किया गया? इसलिए मना किया गया कि ये आदमी की तबीयत की खिस्सत और आदमी के निचलेपन की अलामत है कि वो सामने वाले के लुकमे पे नजर रखे। और खास तौर पर अगर मेहमान घर में आता है तो आप इस अच्छा खिलाने की फिक्र जरूर करें, लेकिन उसने कितना खाया, कैसे खाया, इसका हिसाब किताब करने से परहेज करें। बेहतर से बेहतर आपने रख दिया और दस्तरखान पे सब लोग खा पी कर उठ गए, आपको तसल्ली हो गई, आप तरगीब दिलाएं मेहमान को, लेकिन नजर रखना कि कितना खाया, कैसा खाया, और खा लेने के बाद तबसरे करना मजलिसों में कि इसकी गिजा माशाल्लाह अच्छी खासी है, माशाल्लाह इनको तो जो खाने का बड़ा अच्छा जो है जौक है, वगैरह वगैरह। इन चीजों से इस्लामी शरीयत ने मना किया है। आप देखें इस्लामी शरीयत हम और आपको कैसे आदाब का पाबंद करती है। ये बात कि इस्लामी शरीयत इस बात से मना करती है, इसकी दलील क्या है? अहले इल्म ने लिखा कि इसकी दलील यही है कि इस्लामी शरीयत ने कहा कि बंदा अपने लिए जो पसंद करता है वही अपने भाई के लिए पसंद करे। क्या आपको यह पसंद होगा कि जब आप खाएं तो कोई आपके लुकमे गिने, कोई आपके निवाले पे नजर रखे और खाने के बाद आपके खाने पीने पे तबसरे करें? जब आपको पसंद नहीं है तो आप अपने लिए जो पसंद करते हैं वही अपने भाई के लिए पसंद कीजिए। और अगर कोई आदमी अपने लिए पसंद भी करता हो तो बिलअमूम ये माहौल, ये बात मारूफ है कि आमतौर पर सलीमुल फितरत इंसान को यह चीज पसंद नहीं आती। बाज़ लोग कहते हैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग मेरे खाने को देखें तबसरा करें, मैं भी किसी और के खाने पे तबसरा कर सकता हूं। नहीं, यह एतबार होता है सलीमुल फितरत लोगों का। आप अगर अपनी फितरत को मुतासिर कर चुके हैं और आप हया खो चुके हैं तो फिर आपका तो एतबार नहीं हो सकता। तो सामने वाले का लुकमा गिनना, उस पर नजर जमाए रखना यह अच्छी आदत नहीं, इस चीज से भी आदमी को परहेज करना चाहिए। एक अदब यह भी है कि किसी मजलिस में हम और आप अगर शरीक हैं, किसी मजलिस में हम और आप शरीक हैं और उस मजलिस में हमसे बड़े उम्र में, इल्म में या किसी भी हैसियत से, तो मजलिस में खाना खाने या लेने में हमें पहल नहीं करनी चाहिए। जो मजलिस में बड़े हैं, जो मोहतरम हैं, उनको पहल करने का मौका देना चाहिए, या वो अगर इजाजत देते हैं तो फिर आप पहल कर सकते हैं। मजलिस में बैठे आप आगे बढ़कर शुरुआत कर लें, इससे मना किया गया। क्यों मना किया गया? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस का अदब यही था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मजलिस में शरीक होते तो सहाबा पहल ना करते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से पहल होती तभी जाकर सहाबा इब्तिदा करते, पहल किया करते थे, अपने हाथ बढ़ाया करते थे, या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हाथ ना बढ़ाकर अल्लाह के नबी किसी और को दे देते, किसी और को हुक्म देते
तब वो लोग करते। तो यही अदब है कि आप और मैं इसका ख्याल रखें कि मजलिस में जब बड़े कोई मौजूद रहें तो छोटे और बच्चे, कम उम्र लोग, या जो है दस्तरखान पे जो लोग मोहतरम हैं उनके मुकाबले में निस्बतन जरा कम दर्जे के लोग, उन लोगों को चाहिए कि इस अदब का ख्याल रखें कि दस्तरखान पे जो लोग बैठे हैं उन लोगों का ख्याल रखें। एक अदब यह भी है कि हम और आपको खाते पीते हुए एक चीज का ख्याल रखना चाहिए कि हम खा रहे हैं तो हमारे खाने की आवाज ना निकले, हम पी रहे हैं तो पानी पीने की आवाज ना निकले। ये जो आवाज के साथ खाने का तरीका है कि आप चबा रहे हैं तो आवाज आ रही है, आप जो है लुकमा मुंह में रख रहे हैं निकाल रहे हैं तो आवाज आ रही है, या आप पानी का घूंट पी रहे हैं तो उसकी घट से आवाज आ रही है, ये जो आदतें हैं ये आदतें ऐसी आदतें हैं कि आपको और मुझको जो ये काम कर रहे हैं उनको नहीं महसूस होता, लेकिन दस्तरखान पर मौजूद दूसरे लोगों को यह बुरा लगता है, बुरा महसूस होता है। ऐसी आदतें जो आदतें लोगों के नजदीक बुरी महसूस की जाए, ऐसी आदतों से आदमी को परहेज करना चाहिए। और इसका तरीका क्या है? बहुत आसान है। आदमी थोड़ा सा एहतियात के साथ खाना शुरू करे, मुंह बंद करके खाए और आहिस्ता जरा सा चबाए, बहुत तेज तेज ना चबाए, मुंह खुला रख के ना चबाए, तो खुद ब खुद आवाज पे आदमी कंट्रोल कर सकता है। और पानी पीने के अंदर भी आदमी जरा अदब से, जरा आसानी से पानी पिए तो पानी आराम से अंदर उतरता है, लेकिन आदमी घट घट अगर जोर जोर से आवाज के साथ पीने लगे, या आदमी जोर से चबाने लगे, या फिर मुंह खोल कर ऐसे खाए कि उसके चबाने की, मुंह में लेने की, निगलने की तक आवाजें आए, तो यह इस्लामी शरीयत की नजर में पसंदीदा नहीं। इसकी दलील भी वही रिवायत है जो नबी अलैहिस्सलाम से अहले इल्म ने नकल की कि लोग जिस चीज को नापसंद कर रहे हैं, आप अपने लिए अगर नापसंद करते हैं तो सामने वाले के लिए भी नापसंद कीजिए। जब आपको सामने वाले के खाने और पीने की आवाजें तकलीफ देती हैं, बुरी महसूस होती हैं, तो आप ख्याल रखिए कि आपकी आवाज भी दूसरे को नहीं लगनी चाहिए। खाने पीने का यह भी एक अहम अदब है, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। एक अदब इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह भी सिखाया है कि आदमी को चाहिए कि इसका ख्याल रखे कि बर्तन, बड़े बर्तन से जब आदमी कोई चीज खा रहा है पी रहा है तो पूरा का पूरा बर्तन उठा के मुंह से ना लगा ले। जैसे कोई बड़ा सा पानी का कैन रखा है या कोई भी ऐसा, तो पूरा का पूरा उठाकर मुंह से ना लगाए। खास तौर पे पानी पीने के मामले में आदमी को चाहिए कि आदमी किसी बर्तन में डाले, छोटे गिलास में, छोटे बर्तन में डालकर खाए, बजाय इसके कि पूरा का पूरा उठाकर अपने मुंह से लगा ले। नबी अलैहिस्सलाम ने नहा अयुशरब मिनफी अस्सिका, मिनफी सिका यानी मशकीसे का जो मुंह है वो मुंह अपने मुंह से लगाकर पीने से नबी अलैहिस्सलाम ने मना किया है। एक अदब ये भी है कि आदमी को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि खड़े होकर खाने पीने से परहेज करना चाहिए। आदमी बैठकर खाए, बैठकर पिए, आदमी को इसका ख्याल रखना चाहिए, खड़े होकर खाने पीने से मना किया है नबी अलैहिस्सलाम ने। इल्ला ही के कहीं आदमी माजूर हो, बैठने के लायक कोई जगह नहीं रह जाती तो फिर मामला अलग है, लेकिन आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि आदमी बैठकर पिए, आदमी बैठकर खाए, बैठकर ही खाना, बैठकर ही आदमी को पीना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इस बात का हुक्म दिया है कि बैठकर खाएं और बैठकर पिए, यह भी एक अहम अदब है। हाजिर ने गिरामी कदर, ये कुछ आदाब थे जिनका ताल्लुक खाने पीने से है। आज के दर्श में हमने कोशिश की कि जो बकिया आदाब हैं खाने पीने के, उन आदाब का तज़किरा कर लिया जाए। अहम आदाब जो थे उनका तज़किरा हो गया। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको खाने पीने के इन आदाब की पाबंदी करके अपने एक आदात व अतवार को सुधारने संवारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।